यार रशिया में अर्थक्वेक आया है। रशिया की ज़मीन की मिट्टी टैंडम कर रही है और 8.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया था यार यहाँ पे। बाद यहाँ पे ख़त्म हुई थी, सुनामी भी आई और वोल्केनो भी इरप्ट हुआ। मतलब तीनों चीज़ें एक साथ। यार साइंटिस्ट का तो कहना है कि रिंग ऑफ फायर एक्टिवेट हो गया है, वेक हो गया है। यार ये वर्ल्ड मैप में एक जगह है जिसे कहते हैं स्पेसिफिक रिंग ऑफ फायर। आपके होश तो उड़ेंगे। बल्गारिया की एक अंधी खातून जिसका नाम बाबा वेंगा है बल्कि था, 1999 में इसने भविष्यवाणी की थी कि साल 2025 के मिड में रिंग ऑफ फायर एक्टिवेट हो जाएगा और वाकई हो गया यार। मजे की बात तो ये है साउथ ईस्टर्न यूरोप में भी बाबा लफ्ज़ यूज़ हो रहा है ऐसे लोगों के लिए। इस अर्थक्वेक ने रशिया, जापान बल्कि पूरे रिंग ऑफ फायर को हिला के रख दिया था। ये इतना बड़ा अर्थक्वेक था कि अर्थ के मोस्ट टॉप के अर्थक्वेक्स में इनकी लिस्ट में शामिल हो गया है। यार एक बात तो थी, बाबी या बाबा बहुत पहुंची हुई चीज़ थी, या ये अफवाह भी हो सकती है। यार जब ये अर्थक्वेक आया इसके दौरान रशिया के बड़े हॉस्पिटल में एक सर्जरी हो रही थी, बट डॉक्टर्स ने सर्जरी पोस्टपोन नहीं की, इसे कंटिन्यू रखा क्योंकि अगर ये सर्जरी ना कंटिन्यू रहती तो पेशेंट की जान को खतरा था। यार नॉर्मल अर्थक्वेक इतने महसूस नहीं होते, लेकिन 8.8 का मैग्नीट्यूड बिल्कुल इस तरह हिलता है, इस तरह लोग समझते हैं 40 से डबल आउट होगा, लेकिन इस अर्थक्वेक में 10,000 गुना ज़्यादा चार्ज से मैग्नीट्यूड था। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।